हेलो एवरीवन, टुडे वी आर डूइंग एक्टिविटी ऑफ चैप्टर नंबर 7, कॉन्ग्रेंस ऑफ ट्राइंगल्स। नाउ दिस इज़ आर एक्टिविटी नंबर 4 एंड 3 एक्टिविटीज़ वी हैव डन इन आर प्रैक्टिकल फाइल। नाउ एक्टिविटी नंबर 4, कॉन्ग्रेंस ऑफ ट्राइंगल्स। फर्स्ट ऑफ ऑल द इंस्ट्रक्शंस, डू द गिवन एक्टिविटी इन द प्रैक्टिकल फाइल एंड डू द राइटिंग पार्ट ऑन द लाइनिंग पेज इन एंड पेस्ट द फिगर ऑन द ब्लैंक पेज। Now what is the activity? This activity is based on ASC congruency criteria of triangles. The title is given to you, ASC congruency criteria of triangles. Now first of all you will write the objective to verify that if two angles and the included side of one triangle are equal to two corresponding angles and the included side of other triangle, then the triangles are congruent. You know very well what is ASA congruency rule. So the ASA congruency rule you have to write in the objective. Now prerequisite knowledge, number one, concept of corresponding sides and angle. Corresponding sides and angles you know very well. If you have two triangles, then uske corresponding and they are congruent, to uske corresponding sides and corresponding angles kaun se honge, like ABC and PQR. The congruent triangle, then angle A corresponds to angle P, angle B corresponds to angle Q, and angle C corresponds to angle R. So ye corresponding angles and corresponding sides ho jayengi. Then second, concept of superimposition means, superimpose karna means ek dusre ko acche se overlap karna, coincide karna. कॉन्ग्रेंट तभी होंगे जब वो एक फर्स्ट ट्राइंगल अनदर ट्राइंगल को कॉन्साइड करेगा, तो दैट इज़ कॉल्ड सुपर इम्पोजिशन. नाउ मटेरियल रिक्वायर्ड, क्राफ्ट पेपर, ट्रेसिंग पेपर, पेयर ऑफ सीजर्स, स्केच पेन्स, ज्योमेट्री बॉक्स, ETC. नाउ प्रोसीजर इज रिटन, तो यू हैव टू राइट दिस प्रोसीजर ऑन द लाइनिंग पेज. ऑल द राइटिंग पार्ट यू विल डू ऑन द लाइनिंग पेज. नाउ फर्स्ट पॉइंट इज, टेक अ क्राफ्ट पेपर and draw triangle ABC in which BC equals to 5 cm, angle B 60 degree, and angle C 40 degree. So I have written ki you will take the blue color craft paper and draw the triangle on it. BC given 5 cm, then angle B 60 degree. 60 degree you can construct with compass also, and you can draw with protractor also, and angle C is 40 degree. Then cut it and paste it on the blank page. You have to paste this triangle ABC on the blank page, and three triangles you will cut of blue color of this measurement. Means triangle ABC aapko 3 time cut karna hai blue color se. Now then second point, and write the figure number also below the triangle. Draw two more triangles of different color craft paper, triangle DEF in which EF equals to 5, angle E 60 degree and angle F 40 degree, and a triangle PQR in which QR 5 cm, angle Q 60 degree and angle R 80 degree, so that angle P will be 40 degree. So you have to draw two more triangles, triangle DEF and triangle PQR. Measurements are given to you. You can draw it by using protractor. So the triangle DEF that you will draw with red color, and triangle PQR you will draw with green color, and two triangles you will draw, two triangles of red color and two triangles of green color. So the first triangle red color or green color ka hoga, that you will paste on the blank page. On the first blank page you will paste three triangles. First triangle ABC you will paste, okay, then second triangle this DEF you will paste, and third triangle this PQR you will paste, and write the figure number below the triangles. Now the third point, make a copy of triangle DEF and triangle PQR. आपको triangle DEF 2 बनाने, एक तो paste हो जाएगा आपका, और PQR भी 2 बनाने, एक आपका paste हो जाएगा. तो ये 1-1 तो आपके paste हो जाएंगे, and second work करेंगे, काम में आएंगे next में. Make a copy of triangle DEF and triangle PQR using tracing paper and red and green color craft paper respectively, and label them again
एस डी ई एफ एंड पी क्यू आर, उनको भी नेम आपको डी ई एफ एंड पी क्यू आर ही देना है। तो डी ई एफ आपका रेड से एंड पी क्यू आर आपका ग्रीन से, सेम वही जो सेम ऊपर हमने किया था। तो ये आपका फिगर नंबर 3 हो जाएगा। एंड डोंट पेस्ट दीज ट्राइंगल्स, इन वाले ट्राइंगल्स को पेस्ट नहीं करना है आपको। हमने वन वन ट्राइंगल ऑलरेडी पेस्ट कर दिए, ट्राइंगल ए बी सी, देन ट्राइंगल डी ई एफ एंड ट्राइंगल पी क्यू आर। ये वन वन ट्राइंगल आपको ब्लैंक पेज पे पेस्ट करना है। ओके, नाउ नेक्स्ट जो ये टू ट्राइंगल्स हमने कट किए हैं, ये टू ट्राइंगल्स अब नीचे काम आएंगे हमारे। कट आउट दिस ट्रेस्ड कॉपी ऑफ ट्राइंगल डी ई एफ। सबसे पहले आप डी ई एफ ट्राइंगल कट आउट करेंगे रेड कलर का, एंड पुट इट ऑन ट्राइंगल ए बी सी सच दैट द वर्टेक्स ई फॉल्स ऑन वर्टेक्स बी। अब एक ट्राइंगल ए बी सी हमने ऑलरेडी पेस्ट कर दिया है, अब जो सेकेंड ट्राइंगल ए बी सी, आपको थ्री ट्राइंगल्स बनाने ए बी सी के, थ्री ट्राइंगल्स बनाने आपको ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है, थ्री आइडेंटिकल ट्राइंगल्स बनाने ए बी सी। तो फर्स्ट ट्राइंगल तो हमने पेस्ट कर दिया, सेकेंड ट्राइंगल अब हमारा काम में आएगा यहाँ पर। तो आपको क्या करना है कि जो ट्राइंगल डी ई एफ का कटआउट है उसको ट्राइंगल ए बी सी पे आपको रखना है। पुट इट ऑन ट्राइंगल ए बी सी सच दैट वर्टेक्स ई फॉल्स ऑन वर्टेक्स बी। यहाँ पे यू कैन सी, यहाँ पे ये टू ट्राइंगल्स हैं ए बी सी एंड डी ई एफ। तो आपको डी ई एफ ट्राइंगल को ए बी सी के ऊपर ऐसे रखना है कि जो आपका वर्टेक्स बी है वह वर्टेक्स ई के ऊपर आ जाए, ठीक है। देन वर्टेक्स ई फॉल्स ऑन वर्टेक्स बी, साइड एंड साइड ई एफ लाइज अलोंग द साइड बी सी, और जो साइड ई एफ है आपकी वो साइड बी सी पे लाई करे, ठीक है। सिंस ई एफ इक्वल्स टू बी सी, क्योंकि ई एफ भी आपको 5 सेंटीमीटर गिवन था एंड बी सी भी आपको 5 गिवन था, देयर फॉर एफ विल लाई एग्जैक्टली ऑन द पॉइंट सी। तो जब हम यहाँ पे वर्टेक्स ई को बी पर रखेंगे और लाइन से लाइन ज्वाइन करेंगे तो हमारा जो पॉइंट एफ है वो पॉइंट वर्टेक्स एफ है वो वर्टेक्स सी पर लाई करेगा। ऑन केयरफुल एग्जामिनेशन वी फर्दर सी दैट द थर्ड वर्टेक्स डी ऑल्सो लाइज ऑन ए। जो हमारा थर्ड वर्टेक्स होगा वो क्या करेगा, ए पे लाई करेगा जब हम केयरफुली उसको वॉच करेंगे तो। एंड ट्राइंगल डी ई एफ कॉन्साइड विद ट्राइंगल ए बी सी, और हम ये देखेंगे कि ट्राइंगल जो हमारा डी ई एफ है वो कॉन्साइड करेगा ट्राइंगल ए बी सी को। कॉन्साइड करेगा मीन्स अच्छे से ओवरलैप कर देगा एक दूसरे को, कहीं से भी कोई भी पार्ट लेफ्ट नहीं रहेगा, ठीक है, सुपर इम्पोज कर लेगा वो, तो कॉन्साइड कर लेगा। दस ट्राइंगल ए बी सी कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल डी ई एफ, पेस्ट बोथ द ट्राइंगल्स फ्रॉम वर्टेक्स बी एंड ई ओनली। जो अब आपको क्या करना है, ये हमने रख के देख लिया अभी, अब रखने के बाद में उसको ट्राइंगल को सिर्फ यहाँ से वर्टेक्स बी और वर्टेक्स ई से पेस्ट करना है ओनली, ताकि क्या है, हम उसको जैसे हम पेज फोल्ड करते हैं वैसे हम उस ट्राइंगल को भी फोल्ड करके, ट्राइंगल को भी फ्लैप करके देख सकेंगे कि ये हमारा एक ट्राइंगल के नीचे दूसरा ट्राइंगल है, ठीक है। नाउ देन फिफ्थ पार्ट ऑल्सो सेम एज पार्ट नंबर एज पॉइंट नंबर 4। तो फिफ्थ पॉइंट इज ऑल्सो सेम। नाउ कट ट्रेस्ड कॉपी ऑफ ट्राइंगल पी क्यू आर। अभी हमने ट्राइंगल डी ई एफ और ए बी सी को यूज़ किया है, अब हम ट्राइंगल पी क्यू आर एंड ट्राइंगल ए बी सी को यूज़ करेंगे, ठीक है। ए बी सी के ऊपर अब हम रखेंगे इस पी क्यू आर को। तो नाउ कट ट्रेस्ड कॉपी ऑफ पी क्यू आर एंड पुट इट ऑन ए बी सी सच दैट वर्टेक्स क्यू फॉल्स ऑन द वर्टेक्स बी एंड क्यू आर लाइज अलॉन्ग द साइड बी सी। अब यहाँ पे क्या है, यू कैन सी इन द फिगर वर्टेक्स क्यू वर्टेक्स बी पे फॉल करें, ठीक है। हमको ट्राइंगल पी क्यू आर को ट्राइंगल ए बी सी पर रखना है, तो वहाँ पे क्या होगा, वर्टेक्स क्यू वर्टेक्स बी पे फॉल करे ऐसे रखना है हमको। इन दोनों वर्टेक्स को ज्वाइन करना है, यहाँ से पेस्ट भी करना है, सिर्फ यहीं से पेस्ट करना है और कहीं से पेस्ट नहीं करना है, सिर्फ कॉर्नर्स पेस्ट करने हैं उसके, ठीक है। और ये जो आपका बी सी है और क्यू आर है वो एक दूसरे पे लाई करें, तो ऐसे हमको रखना है, ठीक है। देन वर्टेक्स क्यू फॉल्स ऑन वर्टेक्स बी एंड क्यू आर लाइज अलॉन्ग द साइड बी सी। वी ऑब्जर्व आर लाइज एग्जैक्टली ऑन सी बट पी डज नॉट लाई ऑन ए, ठीक है। आप क्या देखोगे कि आर जो है वो सी पर लाई करेगा,
ये जो आर वर्टेक्स है वो सी पर लाई करेगा, लेकिन जो हमारा ए वर्टेक्स है वो हमारा जो हमारा पी वर्टेक्स है वो हमारा ए वर्टेक्स पे लाई नहीं करेगा, ठीक है। अब ये क्यों है, द रीज़न इज़ गिवन टू यू हियर, दैट इज़ पी क्यू आर डज नॉट कॉन्साइड विद ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है। तो ट्राइंगल ए बी सी नॉट कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल पी क्यू आर, पेस बोथ द ट्राइंगल्स फ्रॉम वर्टेक्स बी एंड क्यू ओनली, आपको सिर्फ इसके कॉर्नर्स को ज्वाइन करना है। अभी यहाँ पे रीज़न आपका नीचे आएगा कि ये क्यों नहीं लाई करेगा। इन फिगर फोर ट्राइंगल ए बी सी कॉन्साइड विद ट्राइंगल डी ई एफ बिकॉज देयर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स एंड द साइड इंक्लूडेड बिटवीन दीज एंगल्स आर इक्वल, उनके जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स थे और साइड इंक्लूडेड बिटवीन थी वो क्या थी, इक्वल थी, तो इसलिए वो ट्राइंगल दोनों क्या हो गए, कॉन्ग्रेंट हो गए और एक दूसरे को कॉन्साइड किया उन्होंने। तो दिस इज़ नोन एज ए एस ई, ए एस ए, एंगल साइड एंगल कॉन्ग्रेंसी क्राइटेरिया, ओके। नाउ पॉइंट नंबर फाइव, फिगर नंबर फाइव में ट्राइंगल ए बी सी डज नॉट कॉन्साइड विद ट्राइंगल पी क्यू आर, अब इसने कॉन्साइड क्यों नहीं किया, बिकॉज ऑल्दो देयर एंगल्स आर इक्वल, उनके एंगल्स तो इक्वल हैं बट द टू कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स विच आर इक्वल आर नॉट इंक्लूडेड बिटवीन द सेम सेट और कॉरस्पॉन्डिंग इक्वल एंगल्स, ठीक है। तो द रिजल्ट दिस प्रूव्स दैट इफ टू एंगल्स एंड द इंक्लूडेड साइड ऑफ वन ट्राइंगल आर इक्वल टू द टू कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स एंड द इंक्लूडेड साइड ऑफ अनदर ट्राइंगल देन द ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रेंट, इवेंचुअली ऑल द कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स एंड ऑल द कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल, कि अगर टू एंगल्स एंड इंक्लूडेड साइड ऑफ वन ट्राइंगल इक्वल होती है टू कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स एंड इंक्लूडेड साइड के, तो वो ए एस ए कॉन्ग्रेंसी रूल होता है। एंड इवेंचुअली ऑल द कॉरस्पॉन्डिंग साइड एंड एंगल्स आर इक्वल मीन्स बाय सी पी सी टी, बाय कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स ऑफ कॉन्ग्रेंट ट्राइंगल उसके ऑल द कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स एंड ऑल द कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो जाते हैं। तो दिस इज़ योर एक्टिविटी बेस्ड ऑन ए एस ए कॉन्ग्रेंसी रूल। नाउ यू हैव टू डू दिस एक्टिविटी इन योर प्रैक्टिकल फाइल्स, ठीक है। एंड आई विल टेल यू कि व्हेन यू हैव टू सबमिट दिस, आई विल टेल यू दैट इन ऑनलाइन क्लास। थैंक यू।